अरे राहुल ये लो जल्दी से फट्टे को लगाओ। अरे हाँ सुनीता वही तो कर रहा हूँ। अरे सुनीता ये लो ये लग चुका है, मैं जाकर जल्दी से कुदाल ले आता हूँ। हाँ ठीक है राहुल, तब तक मैं यहाँ पर गोला बना देती हूँ। तो अब मैं जल्दी से यहाँ पर गड्ढे खोद कर इसके ऊपर पन्नी बिछा देता हूँ। अरे राहुल तुम इसको रहने दो, अभी मैं इस पन्नी को अच्छे से काट कर इसके ऊपर पत्थर को रख देती हूँ जिससे कभी उड़ न जाए। अरे राहुल ये देखो मैंने सारे पत्थर रख दिए। अरे वाह सुनीता, आप जल्दी से मेरी भी मदद कर दो जिससे ये छत जल्दी से लग जाए। तो अब सारा काम हो चुका है, जल्दी से मैं पानी डालकर बतखों को इसी पानी में उतार देती हूँ। अरे सुनीता ये बतख नहीं है, हंस है। अरे तुमको कुछ पता है ये बतख है। अबे चलो लोग जाओ, मैं बतख हूँ बतख, और तुम लोग क्या कर ले हो? जल्दी से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर